हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। इस वीडियो में मैंने कोई रेफरेंस यूज़ नहीं किया। इट वाज अ रैंडम पेंटिंग दैट पॉप अप इन माय माइंड। तो मैं यूज़ कर रही हूँ एक ग्रीन शेड विच इज़ ब्राइट ग्रीन ऑन ब्लैक बैकग्राउंड। द ब्रश आई एम यूजिंग इज़ फ्रॉम आर्टिस्ट ब्रश एंड द साइज इज़ 2। बहुत ज़्यादा डिटेल ब्रश भी नहीं है और बहुत ज़्यादा मोटे स्ट्रोक वाला भी नहीं है। तो इस काम के लिए बड़ा परफेक्ट था ये। लाइट थोड़ी सी ब्राइट है जिसकी वजह से जो कलर है वो बहुत ज़्यादा अच्छे से नज़र नहीं आ रहा। जब ये ड्राई हो जाएगा तो अच्छे से विजिबल हो जाएगा। द थिंग आई एम डूइंग हेयर इज़ वेरी सिंपल। पहले एक लाइन लगानी है और फिर उसको ऊपर से थोड़ा पॉइंटी कर देना है ताकि वो ग्रास की शेप जो है वो लगे, एंड दैट्स इट। इसी तरह जो है हम ये सारा एरिया कवर कर देंगे। कुछ छोटे ब्लेड्स हैं और कुछ बड़े हैं, सारे एक ही साइज़ में नहीं हैं क्योंकि फिर थोड़ा नेचुरल लुक आता है। अगर एक ही साइज़ में सारे ब्लेड्स ग्रास के बन जाएंगे तो इट विल लुक वियर्ड। सो या दिस पार्ट इज़ ऑलमोस्ट डन और ये अच्छे से ड्राई हो गया है। तो अब हम यूज़ करेंगे लाइट ग्रीन कलर। बस थोड़ा थोड़ा सा लाइट ग्रीन का टच दे रही हूँ मैं, लाइक पूरा कलर नहीं कर रही। कहीं उसकी साइड्स पे, कहीं दरम्यान में, जहाँ पे भी हम इस तरह से शो करवा रहे हैं कि लाइट फॉल कर रही है जहाँ पे, वहाँ पे ये कलर कर देंगे। अगर कभी किसी ने नोटिस किया हो कि ग्रास पे या प्लांट्स पे जहाँ पे भी लाइट फॉल कर रही होती है वहाँ पे थोड़ा सा ब्राइट हो जाता है और कलर जो होता है उसका, इसलिए मैं ये कलर रैंडमली ऐड कर रही हूँ जहाँ जहाँ पे भी मुझे लग रहा है कि हाँ दिस प्लेस इज़ फाइन एंड यहाँ से ब्राइट होना चाहिए, यहाँ से ऐसे होना चाहिए। तो hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna अब हम ऐड करेंगे थोड़े से फ्लावर्स क्योंकि इसके बगैर तो ये बहुत बोरिंग लग रहा है। और मैं यूज़ कर रही हूँ पिंक कलर, लाइट पिंक और फिर शॉकिंग पिंक, एंड इसके बाद लाइट पर्पल कलर, और फिर इसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे और एक अच्छा सा शेड बन जाएगा।
इसी तरह ये फ्लावर्स जो हैं हम ऐड कर देंगे रैंडमली जहाँ पे भी सूटेबल लग रहा है, और इट इज़ लुकिंग बेटर। Through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. तो थोड़ा सा पिंक ऐड कर दिया सब में ताकि थोड़े से मज़ीद ब्राइट लगे। बैकग्राउंड भी जो है वो ब्लैक है, तो अगर ये थोड़ा सा ब्राइट हो जाएगा तो इट विल लुक बेटर। And I am adding some more flowers of different colors, and here I am using yellow, like bright yellow, not just any yellow. इस तरह के छोटे फ्लावर्स, बड़े फ्लावर्स, मीडियम साइज, स्मॉल साइज, कुछ खुले हुए और कुछ बंद, सब ऐड कर देंगे जहाँ भी सूटेबल सी जगह लगे कि हाँ यहाँ पे ये चीज़ ऐड हो सकती है। This is another flower which I don't know if really exists. I just made it up. And this color look really nice on black background. अब बारी है बाकी हिस्से ऐड करने की। इससे पहले तो ये हवा में लटके हुए थे, तो इनको ग्राउंड के साथ जो है वो हम जोड़ देते हैं। और मैं यूज़ कर रही हूँ लाइट ग्रीन शेड, ताकि थोड़ा सा वो विजिबल लगे, थोड़ा डिफरेंट भी लगे, जो है घास उसमें मिक्स ना हो जाए। छोटी छोटी सी वाइट कलियां जो कि हर जगह उग जाती हैं, ये भी थोड़ा सा ऐड कर लेते हैं टू मेक इट लुक अ लिटिल मोर लाइवली। अब बारी है फ्रंट की घास की, जो कि थोड़ी सी ब्राइट है एज़ कम्पेयर टू द वन इन द बैकग्राउंड, एंड इट लुक्स नाइस। इसको भी रैंडमली ऐड कर देंगे जगह जगह, जहाँ पे भी लग रहा है कि हाँ इट विल लुक बेटर हियर।
वहाँ पर ऐड कर देते हैं। Have you guys noticed I've been using the same brush? I don't know this. I'm just doing it like unconsciously. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. Hopefully I'm not overdoing this front grass thing. Time to add some more flowers in the background. मैंने सोचा था डार्क पर्पल कलर यूज़ करते हैं, पर ये तो नज़र ही नहीं आ रहा, इसलिए मैंने फिर इसमें लाइट पर्पल ऐड कर दिया ताकि नज़र तो आए कम से कम। एंड इट्स लुकिंग नाइस। फाइनल टच के लिए मैं इसमें बटरफ्लाइज ऐड कर रही हूँ जो कि अच्छे लग रहे हैं। ऑरेंज, ब्लू एंड अनदर ब्लू। और फास्ट ऐड कर देते हैं। पता नहीं क्यों कैमरा में इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं होता, इन रियलिटी इट लुक्स बेटर। And it's done. Here is the final look. I hope you guys liked the video. Thanks for watching and don't forget to like, share and subscribe to my channel. See you in the next video. Bye.